हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन बाइट्स। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ माइक्रोवेव के यूजेस, कुछ हैक्स जो कि आपकी डे टू डे लाइफ को बहुत ही इजी बना देगा और इससे आपकी किचन भी मैसी नहीं होगी। तो इस टॉपिक पे वीडियो जो है वो थोड़ा सा लंबा हो रहा था, इसलिए मैंने इसकी दो वीडियोस बनाए हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2। तो लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले कुछ चीजें मैं शेयर करूंगी कि जो मैं कुकिंग टाइम होता है माइक्रोवेव का, वो होता है, डिपेंड करता है माइक्रोवेव टू माइक्रोवेव के ऊपर। मेरा 1000 वॉट का है और इसलिए आज मैं आपको जो चीजें बताऊंगी, हो सकता है वही सेम चीजें करने में आपको थोड़ा सा कम टाइम लगे या फिर थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगे। दूसरा जो डिपेंड करता है वो आप जो रॉ मटेरियल यूज कर रहे हैं वो किस क्वालिटी का है, और तीसरा क्वांटिटी। अगर जाहिर सी बात है, अगर आप थोड़ी सी ज्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा और कम बना रहे हैं तो कम टाइम लगेगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पे नए हैं या फिर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज नीचे सब्सक्राइब बटन क्लिक कीजिए और पास ही में बेल आइकन है उसको भी दबाइएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की सारी नोटिफिकेशंस आप तक फ्री में पहुंचे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला यूज़ है कि माइक्रोवेव में आप इंस्टेंट मावा या खोआ बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है हाफ कप मिल्क पाउडर और 1/4 कप मैंने घी लिया है। फिर हम इन दोनों को अच्छी तरह से मिला देंगे और अब मैं इसमें हाफ कप के करीब दूध ऐड करूंगी, लेकिन दूध हमें धीरे धीरे मिलाना है और एक बैटर तैयार करना है जिसकी की पोरिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए। और अब मैं इसे माइक्रोवेव कर दूंगी, तो पहले 2 मिनट के लिए और फिर 1.5 मिनट के लिए मैं इसे माइक्रोवेव कर दूंगी। 2 मिनट के बाद आप इसे एक बार हिला दें और फिर 1.5 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लें। तो हमारा इंस्टेंट मावा बनके एकदम रेडी है। मुझे 3.5 मिनट लगे टोटल। तो इस मावे को आप मिठाइयों में यूज कर सकते हैं, हलवे में यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा हैक है या यूज़ है, आप हर्ब्स को सुखा सकते हैं स्टोर करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे करी पत्ते लिए हैं और करी पत्ते को अच्छे से धो के मैंने इसका टिश्यू पेपर पे रख दिया है। इसका कोई भी आप जो हर्ब्स ले रहे हैं वो जिसमें पानी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ड्राई होने चाहिए। आप उसका पानी पूरा निकाल लें और उसके बाद जब पानी निकल जाएगा तो एक माइक्रोवेव सेफ प्लेट में इस तरह से, और फिर अब हम इसे 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे। तो 2 मिनट बाद करी पत्ता एकदम ड्राई हो चुके हैं और अब आप इन्हें 1 साल के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसी तरह आप मिंट को भी स्टोर कर सकते हैं। जो नेक्स्ट यूज है माइक्रोवेव का वो पोटैटो बॉइलिंग। आपने करना क्या है कि मैंने यहाँ पे 3 आलू ले लिए हैं, उनको इस तरह से मोटा मोटा काट लें। और अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी। पानी अच्छी क्वांटिटी में डालना है ताकि आपके आलू अच्छे से डूब जाएं। और इन्हें अब हम 9 से 10 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे। तो मैंने 9 मिनट माइक्रोवेव किया था और आप देख सकते हैं आलू बहुत बढ़िया तरीके से बॉईल हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे से मैश हो रहे हैं और आपके आलू एकदम रेडी हैं। आप चाहे तो इनकी सब्जी बना सकते हैं या फिर कोई स्नैक बना सकते हैं, आलू के पराठे बना सकते हैं। तो प्रेशर कुकर की ज़रूरत ही नहीं है, माइक्रोवेव में ही ये बढ़िया से एकदम बॉईल हो जाते हैं। नेक्स्ट हम जो यूज़ करेंगे वो है पीनट रोस्टिंग। फ्रेंड्स, तवे पे पीनट्स रोस्ट करना थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है, लेकिन माइक्रोवेव में आप इसे 2 मिनट में कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 1/4 कप पीनट्स लिए हैं और उनको माइक्रोवेव कर लिया 2 मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं 2 मिनट बाद कितने बढ़िया आपके पीनट्स रोस्ट होके निकल चुके हैं। नेक्स्ट जो यूज़ है वो है भेल। आप इंस्टेंट भेल बना सकते हैं माइक्रोवेव में। इसके लिए मैंने यहाँ पे 3 कप मुरमुरे ले लिए हैं और उसमें मैंने 1 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाल दिया है। आप चाहे तो नॉर्मल ऑयल भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून मैंने टर्मरिक पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार आप डाल लें। उसके बाद इन सारी तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें।
और 1.5 से 2 मिनट के लिए अब हम इसे माइक्रोवेव कर लेंगे। ये बढ़िया से रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारे इंस्टेंट मुरमुरा अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। ये देखिए, मैं आपको एक तोड़ के बताती हूँ कितने क्रिस्पी बने हैं। और अब हम इसमें मिला देंगे पीनट्स रोस्टेड। ये वही वाले हैं जो मैंने इससे पहले वाले हैक में आपको दिखाए थे। तो आपके इंस्टेंट भेल बनके रेडी है। नेक्स्ट जो यूज है वो है, आप बिना तेल के फ्राइम्स को बना सकते हो। आपने एक माइक्रोवेव सेफ प्लेट ले लेनी है और उसमें आप इस तरह से फ्राइम्स जो है वो आप इस तरह से फैला दीजिए और इसे हम 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे। चलिए, तो हमारे 1 मिनट में फ्राइम्स बनके रेडी हो चुके हैं। तो बिना तेल को गर्म किए हुए ही आप हेल्दी वाले कर हैं और इन्हें अपने बच्चों को भी गिल्ट फ्री होकर खिला सकते हैं। नेक्स्ट जो हैक है वो हमारा चिप्स। जी हाँ फ्रेंड्स, आप बिना फ्राई किए हुए चिप्स को भी बना सकते हो। तो यहाँ मैंने कुछ पोटैटो के चिप्स ले लिए हैं और इन्हें अब हम 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव में कुक कर लेंगे। ऐसा करने से आपको ना तो तेल गरम करने की झंझट है और ना ही आपको गिल्ट होगा कि मैंने फ्राई वाला खाया हुआ है। तो ये देखिए कितने बढ़िया से चिप्स आपके बनके रेडी हो चुके हैं, वो भी कि विदाउट ऑयल। तो ये थे माइक्रोवेव के कुछ यूजेस। आई होप आपके लिए यूजफुल रहेंगे। ये थे कुछ, और बाकी के नेक्स्ट यूजेस मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तब तक के लिए हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय।